जांच बेले गाड़ी जबत है पुला पुला कफ सिरप बौद्ध जिला मनमुंडा थाना अंतर्गत तेल नदी पार्श्व गांधी छकरे गाड़ी जांच करा ए समय एक धला रंगर कार भितर विपुल परिमाण रे कफ सिरप और टैबलेट पाइथिला पुलिस। ए कफ सिरप केउठु आसिला किए तैयारी करिछि से सबु प्रश्नर उत्तर जानिबा को चाहिथिला हेले कार भितरे बसिथिबा बलांगीर जिला मालपड़ार जगबंधु मेहर यार उत्तर दे पार नथिले तेणु से गिरफ होइछन्ति। मनमुंडा पुलिस एने मामला रुजु करिछि। गाड़ी चेकिंग बेले पुलिस को देखि कारटी चंपट मारिथिला हेले पुलिस संदेह करी कारटी को धरिबा परे एभली कफ सिरप एवं टैबलेट जबत होइछि। बहुत पुलिस को बड़ धरण सफलता मिली। आज सका 11टा बेलू मनमुंडा पुलिस टीम गांधी चौक तेल ब्रिज पाखे चेकिंग ड्यूटी कर से समय देखले गोटे धला रंगर व्हाइट डिजायर कार जार नंबर थिला OR02BC 3463 बहुत पटरू NH57 आसुला। दूर देखिकी पुलिस टीम चेक कर देखिकी हठात से गाड़ी पछक ब्रेक करके पलि जावाई चेष्टा कर मनमुंडा पुलिस टीम गाड़ी को चेक करके धरले। सन्देह जो चेक करागला गाड़ी डिक्की चार्टा पेटी रे कार्टून रे 640 बोतल एस्कॉप कफ सिरप जोटा कि गाड़ी ड्राइवर जगबंधु बेहरा जगबंधु मेहर बापा ना हूँ प्रस्तुत मेहर बलांगीर मालपड़ार से कौन सी कागज पत्र देखे पारे नहीं। से कफ सिरप विषय चार्टा पेटी 640 बोतल कफ सिरप थिला आउ चार्टा क्लोनोफाइड 0.5 mg टैबलेट जोटा कि डायबिटीज गुड़ा खाऊँ से मिलला। गाड़ी को से कफ सिरप सहित ड्राइवर देखिले जगबंधु मेहर पुलिस टीम थाना आनिक अटक रखी। से संबंध में गोटे केस मनमुंडा थाना केस नंबर 168 आज तारीख रही दफा 273 274 275 यहाँ निशा खोर व्यक्ति बिकवाई चालान होता से जबत कर आज कोर्ट चालान कर।